नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूंगा बेस्ट वॉशिंग मशीन अंडर 16,000 रुपीज़, 16,000 रुपये से कम कीमत में बढ़िया वॉशिंग मशीन। दोस्तों, 16,000 रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया वॉशिंग मशीन है IB ब्रांड का। IB ब्रांड की इस बढ़िया वॉशिंग मशीन की अभी की कीमत है मार्केट में 15,490 रुपये। 16,000 रुपये से कम कीमत में यह वॉशिंग मशीन वन ऑफ द बेस्ट सेलिंग ऑप्शंस है मार्केट में। दोस्तों, IB ब्रांड की इस बढ़िया वॉशिंग मशीन के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ आपको इस बढ़िया वॉशिंग मशीन का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं IB ब्रांड के इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। IB ब्रांड के इस बढ़िया वॉशिंग मशीन में है सोकिंग, वॉशिंग और ड्राइंग के ऑप्शन। IB ब्रांड का यह बढ़िया वॉशिंग मशीन कपड़े को डिटर्जेंट मिले हुए पानी में अच्छे से भिगोता है, उसके बाद जम के धोता है और उसके बाद बढ़िया से सुखाता है। इसमें है टाइम डिले ऑप्शन, 30 मिनट से 24 आवर्स तक। एक वॉश साइकिल को कंप्लीट करने में यह वॉशिंग मशीन खर्च करता है 104 लीटर पानी। दोस्तों, लोग अक्सर पूछते हैं कि टॉप लोडिंग और फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में क्या अंतर है। तो टॉप लोडिंग और फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में एक खास अंतर है पानी का कंजम्पशन। IB ब्रांड का फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन एक वॉश साइकिल को कंप्लीट करने में खर्च करता है 40 से 45 लीटर पानी। वहीं IB ब्रांड का फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन एक वॉश साइकिल को कंप्लीट करने में खर्च करता है 104 लीटर पानी, यानी कि दोगुने से भी ज्यादा है। अगर आपके एरिया में पावर का प्रॉब्लम है, अक्सर वोल्टेज फ्लक्चुएशन रहता है, तो IB ब्रांड का यह फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन एक बढ़िया विकल्प होगा, क्योंकि इसमें दिया गया है हाई लो वोल्टेज प्रोटेक्शन और साथ ही इसमें दिया गया है मेमोरी बैकअप। पावर कटने के बाद पावर वापस आने पर जहां यह वॉशिंग मशीन बंद हुआ था, ठीक वहीं से फिर से चालू होगा। इसमें है ऑटो इम्बैलेंस के फीचर। दोस्तों, वॉशिंग के दौरान कपड़े आपस में उलझ जाते हैं, जिसके कारण इम्बैलेंस पैदा होता है, तो उसी से निपटने के लिए इसमें दिया गया है ऑटो इम्बैलेंस के फीचर। साथ ही इसमें रिंकल प्रिवेंशन, वॉश कंप्लीट बजर, हाइजीन प्लस, जिसके द्वारा कपड़े को पूरी तरह से डिटर्जेंट फ्री किया जाता है वॉशिंग के बाद, और साथ ही दिए गए हैं चाइल्ड लॉक। IB ब्रांड के इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का पावर कंजम्पशन होगा 360 वाट और इसके लिए आइडियल वाटर प्रेशर होगा 0.3 बार से 8 बार के बीच। IB ब्रांड देते हैं अपने इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन पर 4 साल की कंप्लीट वारंटी, वहीं 10 साल की वारंटी इसके स्पेयर पार्ट्स के लिए, और साथ ही कंपनी की तरफ से आपको मिलेगा फ्री इंस्टॉलेशन की सर्विस। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं IB ब्रांड के इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के वॉश फीचर। इसमें है 3D वॉश सिस्टम। इसका स्पिन स्पीड होगा 720 RPM और इसके 6 वॉश प्रोग्राम्स हैं जीन्स, डेलिकेट, स्मार्ट सेंस, ट्यूब क्लीन, एक्सप्रेस वॉश, एक्वा कंजर्व। इसमें है 8 वाटर लेवल्स, लिन टावर फिल्टर, बबल लेवलर, और इस वॉशिंग मशीन में कपड़े के जिद्दी दाग आसानी से निकल जाते हैं, क्योंकि इसमें दिया गया है एक्वा स्पा थेरेपी जिद्दी दाग को निकालने के लिए। यह वॉशिंग मशीन देता है कपड़ों को 360 डिग्री वॉशिंग, 360 डिग्री वाटर स्प्रे के साथ। इसके अलावा इसमें है रिंसे होल्ड, एक्वा एनर्जिक, ऑटो सॉफ्टनर डिस्पेंसर एंड ब्लीच डिस्पेंसर। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं IB ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के बिल्ड फीचर्स। इसका डायमेंशन होगा कुछ इस प्रकार। इसमें है ट्राइडिक पुलिस्टर, इसके कंट्रोल पैनल में है LED डिस्प्ले नोटिफिकेशन, साथ ही इसमें दिया गया है पावरफुल एयर ड्रायर सिस्टम कपड़े को अच्छे से सुखाने के लिए। इसका इनर ट्यूब और ड्रम बने हुए हैं स्टेनलेस स्टील में। वहीं इसके बेस में है रैट प्रोटेक्शन चूहों से बचाने के लिए। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं IB ब्रांड के इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के प्रोज एंड कॉन्स। इसका पहला प्रो फीचर है आउटस्टैंडिंग वॉश परफॉर्मेंस। यह वॉशिंग मशीन कपड़े को बहुत ही अच्छी तरह से धोता है। हाथों की सफाई से ज्यादा बेहतर धुलाई दे पाएगा IB ब्रांड का यह बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन। इसमें है पावरफुल एयर ड्रायर सिस्टम, जो कि कपड़ों में से लगभग 90% नमी को कम कर देता है। इसका बिल्ड क्वालिटी शानदार है, क्योंकि इसका इनर ट्यूब बना हुआ है स्टेनलेस स्टील में और इसके ड्रम भी बने हुए हैं स्टेनलेस स्टील में। और इसका चौथा प्रो फीचर है लॉन्ग लाइफ। IB ब्रांड से मिलेगा अप टू 10 ईयर्स स्पेयर पार्ट सपोर्ट, तो कम से कम 10 साल तो यह वॉशिंग मशीन आराम से चलेगा। और इसका पांचवा प्रो फीचर है इजी टू यूज वॉशिंग मशीन। यह वॉशिंग मशीन इस्तेमाल में बहुत आसान है। जहां तक कॉन्स की बात है, तो इसमें हमें कोई कॉन्स नहीं दिखाई दिया, सब कुछ ठीक है IB ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में।
दोस्तों IP ब्रांड का यह वॉशिंग मशीन मॉडल 4 साल पुराना है, लेकिन अभी भी एक बेस्ट सेलिंग वॉशिंग मशीन मॉडल है भारतीय बाजार में। इस वॉशिंग मशीन में आपको सिर्फ कपड़े डालना है, बाकी का काम यह पूर्णतः स्वचालित होने के कारण खुद से ही कर लेगा। यह कपड़े को साफ करने के बाद पानी निचोड़ेगा और सुखाएगा भी। 15,490 रुपये में मिल रही यह फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बिल्कुल उपयुक्त है छोटे से मध्यम आकार के परिवार के लिए। इनबिल्ट हीटर नहीं होने के कारण हॉट वाटर वॉश संभव नहीं है इस वॉशिंग मशीन में, इसलिए यह एक बढ़िया विकल्प नहीं होगा अगर आपके घर में है नवजात शिशु। यह वॉशिंग मशीन डिटर्जेंट पाउडर को पानी में अच्छे से घुलाता है, कपड़े को जमकर धोने से पहले उसे भिगोता है ताकि अटके हुए मैल ढीले पड़ जाएं। स्मार्ट सेंस फीचर के द्वारा यह फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन पानी की जरूरत, पाउडर की मात्रा, धोने की गति एवं समय और निचोड़ने का निर्णय खुद से ही कर लेती है। आपको सिर्फ कपड़े मशीन के अंदर डालना है और पावर ऑन करना है। इसके अलावा आप अपनी जरूरत के अनुसार खुद का एक फेवरेट वॉश प्रोग्राम बना सकते हैं इस वॉशिंग मशीन में। आजकल IP ब्रांड के सभी वॉशिंग मशीन में होते हैं ट्रैडिक पॉलिस्टर क्लीनिंग इंजन। ट्रैडिक का मतलब होता है 3, तो इस क्लीनिंग इंजन में 3 यूनिकली डिजाइन सिस्टम को एक साथ जोड़ा गया है, तो जिसमें से पहला है सॉफ्ट स्क्रब पैड, जिद्दी दाग धब्बों को कपड़े से बाहर करने के लिए। स्विरल जेट, इससे उन दाग धब्बों पर हमला किया जाता है जो कॉलर और कपड़ों के अंदर वाले भाग में छुपा होता है। और तीसरा है सेंटर पाउच, यह सर्जनक ढंग से एक मशीनी प्रक्रिया के तहत मैल को चूसता रहता है, जिसके कारण मशीन के अंदर का कपड़ा अलग हुए मैले पानी में नहीं बल्कि साफ पानी में और धुलता है, और यह सतत प्रक्रिया चलती रहती है वॉश साइकिल के कंप्लीट होने तक, और इससे कपड़े हो जाते हैं वॉश साइकिल के कंप्लीट होने पर पूरी तरह से साफ। हाइजीन प्लस टेक्नोलॉजी के कारण IP ब्रांड का यह बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन कपड़े से झाग वाले पानी को निचोड़ने के बाद साफ पानी में डुबोकर एक बार फिर से निचोड़ता है ताकि कपड़े हो जाए 100% डिटर्जेंट फ्री। IP ब्रांड ने अपनी इस बढ़िया वॉशिंग मशीन में दिया है ऑटो ब्लीच और सॉफ्ट डिस्पेंसर के लिए अलग अलग कंपार्टमेंट। तो दोस्तों इस प्रकार IP ब्रांड का यह फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन हर तरह से बढ़िया है। 6.5 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी के साथ 15,000 रुपये के प्राइस में यह एक बढ़िया विकल्प है। दोस्तों IP ब्रांड की इस बढ़िया वॉशिंग मशीन को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इससे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।